नमस्कार दोस्तों, आज के समय भारत G20 के साथ साथ SCO समिट को भी होस्ट कर रहा है, जो कि भारत, पाकिस्तान, तजाकिस्तान, उज्बेकिस्तान, कजाकिस्तान, किर्गिस्तान और रूस, चाइना समेत 8 देशों का संगठन है। अब चूंकि पाकिस्तान भी इस संगठन का सदस्य देश है, इसीलिए भारत ने SCO समिट के अंतर्गत होने वाली अलग अलग चरणों की मीटिंग्स के लिए पाकिस्तान को आमंत्रित किया था, जिसके जवाब में पाकिस्तान ने कहा था कि जब तक कश्मीर विवाद नहीं सुलझ जाता तब तक पाकिस्तान भारत के साथ कोई बातचीत नहीं करेगा। लेकिन आज के समय जब भारत में SCO समिट के अंतर्गत सभी सदस्य देशों की तीनों सेनाओं के प्रमुख अध्यक्षों की बैठक होने जा रही है, तब पाकिस्तान ने चुपचाप इस मीटिंग में पार्टिसिपेट करने के लिए अपने तीनों सेनाओं के अध्यक्षों को भारत में भेज दिया है। और काफ़ी हद तक पॉसिबिलिटी है कि आने वाले समय में SCO समिट की मीटिंग्स अटेंड करने के लिए पाकिस्तान के विदेश मंत्री और रक्षा मंत्री भारत में आ सकते हैं। दोस्तों, जिस समय पाकिस्तान की तीनों सेनाओं के अध्यक्ष भारत में आ रहे थे, उसी समय भारत से गलती से 3 मिसाइल मिसफायर होकर पाकिस्तान के ऊपर गिर गई। ये पहली बार नहीं है, इससे पहले भी भारत पाकिस्तान के ऊपर ब्रह्मोस को मिसफायर कर चुका है। इस मैटर पर आप क्या सोचते हैं? कमेंट सेक्शन में अपनी राय जरूर रखें। और यदि आपको हमारी मेहनत पसंद आ रही हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन को ऑल पर सेट करें। जय हिंद।